أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربكم أعلم بما في نفوسكم، إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. صدق الله العظيم. سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 23، 24 اور 25 کی تلاوت کی گئی ہے. پہلی آیت کا ترجمہ یہ ہے، وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ، کہ آپ کے پروردگار نے یہ حتمی فیصلہ فرما دیا ہے کہ عبادت صرف اسی کی جائے. وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، اور والدین کے ساتھ اچھا سلوک کیا جائے. اِمَّا يَبْلُغَنَّ عِنْدَكَ الْكِبَرَ أَحَدُهُمَا أَوْ كِلَاهُمَا، اگر ان دونوں میں سے کوئی ایک یا دونوں تیرے پاس بڑھاپے کی عمر کو پہنچ جائے، فَلَا تَقُلْ لَهُمَا اُفْ، تو ان کو اف تک مت کہو. وَلَا تَنْهَرْهُمَا، اور ان کو مت جھرکو. وَقُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا، اور ان سے شریفانہ یعنی نرمی والی بات کرو. وَقْفِدْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ وَقُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا، اور ان کے سامنے رحمت کے بازو پھیلا دو. اور اللہ رب العزت سے دعا کیجئے کہ الہ ان دونوں پر ایسے ہی رحم فرما جیسا کہ ان دونوں نے بچپن میں میری تربیت کی، میری پرورش کی. ربکم اعلم بما فی نفوسکم، تمہارا رب خوب جانتا ہے ان باتوں کو جو تمہارے سینوں میں ہیں. ان تکونوا صالحین، اگر تم نیک ہوئے، فإنه کان للأوابین غفورا، تو بلا شبہ وہ بہت زیادہ بخشنے والا اور بہت زیادہ توبہ قبول کرنے والا ہے. گزشتہ کل میں نے بتایا تھا کہ یہاں سے 12 احکام ایسے بیان کیے جا رہے ہیں جن پر عمل کر کے آدمی دنیا اور آخرت میں کامیاب ہو سکتا ہے. اس میں سے پہلا حکم یہ تھا کہ اللہ رب العزت کے علاوہ کسی اور کی عبادت اور بندگی نہ کی جائے، یعنی ایک اللہ کی عبادت، اللہ کی وحدانیت. دوسرا حکم تھا ماں باپ کے ساتھ احسان کا معاملہ کرنا. کل 5 چیزیں اللہ رب العزت نے ماں باپ کے بارے میں بیان فرمائی ہیں. پہلی چیز یہ ہے کہ دونوں میں سے کوئی ایک یا دونوں بڑھاپے کی حالت کو پہنچ جائے، ان دکر تمہاری ماتحتی میں، یعنی اب گھر میں کمانے والے آپ ہی ہیں، گزران آپ ہی کے ذریعے چلتا ہے، آپ کی ماتحتی میں دونوں میں سے کوئی ایک بوڑھا ہو گیا یا ماں باپ دونوں بوڑھے ہو گئے، تو آپ کیا کرو، فلا تقل لہما اف، ان کے سامنے اف بھی مت کہو. اف یعنی کوئی بھی ایسا کلمہ جس کے ذریعے انسان ناراضگی کا اظہار کر سکتا ہے. اف ہے، اوف ہے، پھر اسی طرح جو بھی الفاظ ہو جس کے ذریعے انسان اپنی ناراضگی کا اظہار کرے، ایسا کوئی بھی کلمہ ماں باپ کے سامنے استعمال کرنے کی اجازت اولاد کو نہیں ہے، چاہے ماں باپ کیسے بھی ہو. ولا تنہرہما، اور ان کو جھرکو بھی مت. جیسے کہ آج کل ہم جھرک دیتے ہیں، اونچی آواز سے ان کے سامنے بولتے ہیں، ان کی بات کو کاٹ دیتے ہیں. اللہ رب العزت نے فرمایا کہ ایسا مت کرو. وَقُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا، نرمی سے ان کے ساتھ بات کرو، اس طریقے سے بات کرو جیسے کہ ایک غلام اپنے تند مزاج آقا کے سامنے بات کرتا ہے. یہ غلام ہے اور اس کا آقا سخت مزاج ہے، تو سخت مزاج آقا کے سامنے ایک غلام کس طریقے سے بات کرتا ہے، اس طریقے سے تم اپنے ماں باپ کے ساتھ بات چیت کرو اور ان کے سامنے اپنے رحمت کے بازو پھیلا دو. ہمیشہ نرم بن کر ان کے سامنے پیش آؤ. وَقُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا،
और अल्लाह ताला से दुआ करते रहो कि अल्लाह उन पर ऐसे ही रहम फरमा जैसा इन्होंने बचपन में हमें पाला और पोसा है। अब ये माँ बाप बुढ़ापे को पहुँच गए, अब ये तुम्हारे मोहताज हैं। बुढ़ापों में बहुत सारे आदमी वो काम नहीं कर सकता है जो जवानी में किया करता था, हत्ता के बाज़ी मरतबा पेशाब पाखानी का भी मसला आ जाता है। तो इन तमाम चीज़ों को हमें चाहिए कि हम बर्दाश्त करें, क्योंकि इन तमाम चीज़ों को हमारे माँ बाप ने हमारे बचपन में बर्दाश्त किया है। अब उनके बुढ़ापे में हमारी बारी है कि जैसे उन्होंने बचपन में खुशी खुशी बर्दाश्त किया, हमारा पेशाब पाखाना साफ किया, हमारे लिए तकलीफें उठाई, उनके बुढ़ापे में हम उनके एहसान का बदला चुकाएं और उनके लिए रहमत की दुआ भी करें कि अल्लाह इन्होंने बचपन में अगर मेरे ऊपर रहम न खाया होता, तरस न खाया होता, तो ज़िंदगी मुझे कहाँ नसीब होती। और वाकईतन माँ बाप अपनी औलाद के वास्ते ढेर सारी कुर्बानियाँ देते हैं, और ख़ास करके माँ, हत्ता के इंसान तो इंसान, जानवरों और परिंदों में भी जो माँ होती है वो अपनी औलाद से बेहद मोहब्बत करती है, बल्कि अपनी औलाद के खातिर अपनी जान की बाजी लड़ा देती है। हम देखते हैं कि मुर्गी जब अपने बच्चों के साथ चलती है और सामने कोई कुत्ता या बिल्ली नज़र आ जा रहा है, जिसका इरादा ये हो कि मुर्गी के किसी एक बच्चे को उचक लेवे, उठा लेवे, खा जावे, तो हम देखते हैं मुर्गी को खुद को एहसास होता है कि बिल्ली के सामने मेरी कोई हैसियत नहीं है, कोई ताकत नहीं है, कुत्ते के सामने मेरी कोई ताकत नहीं है, फिर भी अपने बच्चों को बचाने के खातिर उससे मुकाबले पर आ जाती है, अपनी जान की फिक्र नहीं करती। भैया ये मुर्गी कुत्ते और बिल्ली को ये कह रही है कि मेरे बच्चों पर हमला उसी सूरत में हो सकता है जब से पहले मेरी लाश पर से तुझे गुजरना होगा, अपनी जान को बच्चों के आगे कर देती है। हालांकि ये परिंदे हैं, जानवर हैं, चौपाए हैं, फिर भी उनके अंदर भी अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इतनी ममता रखी है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में एक सहाबी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हुज़ूर की खिदमत में जा रहे थे, रास्ते में एक दरख्त था, दरख्त के ऊपर एक घोंसला था चिड़िया का। जिस वक्त वो वहाँ से गुजर रहे थे, चिड़िया ने बच्चे दिए हुए थे, बच्चों की आवाज़ इन्होंने सुनी। अब ये बच्चे सहाबी को बहुत पसंद आए, छोटे छोटे बच्चे थे, चिड़िया उस वक्त घोंसले में थी नहीं, दाना पानी के इंतज़ाम के लिए गई होगी। उन्होंने वो बच्चे हाथ में उठा लिए सहाबी ने रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, और उनको लेकर चलने लगे। थोड़े ही दूर पहुंचे थे कि इधर चिड़िया आई, उसने देखा कि घर में घोंसले में बच्चे नहीं है, बेचैन हो गए, माँ थी वो भी, और इधर उधर मंडलाने लगी। चिड़िया की नज़र वो सहाबी के हाथ पर गई जिनके हाथ में वो बच्चे थे, तो चिड़िया उनके सर के ऊपर चक्कर काटने लगी और तरह तरह की आवाज़ें निकालने लगी। फिर भी वो सहाबी के समझ में नहीं आया कि चिड़िया अपने बच्चे मांग रही। फिर आखिर जब चिड़िया को ऐसा महसूस हुआ कि अब ये बच्चे मुझे वापस नहीं देंगे, तो वो चिड़िया खुद उनके कंधे पर आकर बैठ गई। सहाबी ने उसको भी पकड़ लिया, पूरा परिवार इनके कब्जे में आ गया। अब ये जो बात पेश आई कि चिड़िया खुद कंधे पर आ गई और अपने आप को हवाले कर दिया, सहाबा किराम को बात अजीब लगी कि एक चिड़िया ने, यानी एक माँ ने अपने बच्चों के खातिर। तो सहाबा किराम ने हुजूर के सामने वाकया पेश किया कि हुजूर आज तो ऐसा वाकया पेश आया। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन सहाबी से फरमाया कि अपने बच्चों के लिए उसने पहले तुम्हें आवाज़ें दी, तुम्हारे ऊपर चक्कर काटे, लेकिन तुम्हारी समझ में नहीं आया, तो बच्चों के खातिर चिड़िया ने अपनी आज़ादी कुर्बान कर दी। गोया चिड़िया ने साबित कर दिया कि जब बच्चे नहीं तो फिर मैं आज़ाद रहकर क्या करूँगी, बच्चों के बगैर क्या ज़िंदगी, इसलिए उसने भी अपने आप को तुम्हारे हवाले कर दिया, इसलिए तुम सबको छोड़ दो। चुनांचे सहाबी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने उस चिड़िया को और उसके बच्चों को वापस छोड़ दिया। देखो चिड़िया के अंदर भी अल्लाह ने कितना रहम का मादा अपनी औलाद के खातिर रखा है। तो फिर इंसानों की माएँ तो कितनी रहम दिल होती है अपनी औलाद के साथ, अपने बच्चों के साथ। फिर जुल्फिकार नक्शबंदी दामत बरका तुमने एक वाक्य लिखा है कि पिछली सदी में चाइना में ज़बरदस्त जलजला आया, धरती कंप, हजारों लोग मर गए। उसमें एक बहुत बड़ी इमारत थी, बिल्डिंग, वो भी गिर गई जलजले में। उसका मलबा यानी कातमार हटाते हटाते कई दिन लग गए,
कई दिनों के बाद उसका मलबा जब हटाया गया तो एक स्लैब जो आता है वो कूड़ा गिरा हुआ था, उसको जब हटाया तो उसके नीचे एक औरत और उसका बच्चा दोनों बेहोश पड़े हुए। दोनों को अस्पताल ले गए, दोनों का इलाज करवाया। जब औरत होश में आई तो डॉक्टरों ने उस औरत से पूछा कि पूरा जिस्म तो सही सलामत है, तुम भी सही सलामत है, तेरा बच्चा भी सही सलामत है, बेहोशी की हालत में तुम मिले थे, लेकिन ये जो तेरी उंगलियों के पोड़वे हैं ये वो सब के सब जख्मी है, दसों दस, इसकी क्या वजह है? उस औरत ने कहा कि जिस वक्त जलजला आया और ये स्लैब हमारे ऊपर गिरा, इत्तेफाक से मैं ऐसी जगह पर मौजूद थी कि मैं और मेरा बच्चा दोनों बच गए, मैं बच्चे को दूध भी पिला रही थी और स्लैब पूरा ऊपर आके गिर गया, अब बाहर निकलना मुमकिन था नहीं, मुझे मेरे बच्चे की ज़्यादा फिक्र थी। मैं दो तीन दिनों तक तो बच्चे को दूध पिलाती रही, उसके बाद चूँकि खाने पीने को मुझे भी कुछ नहीं मिला था, जब माँ नहीं खाएगी तो दूध कैसे आएगा। अब दूध के बगैर बच्चा भूख से रोने लगा और बाहर निकलने की कोई शक्ल थी नहीं, तो मैं कभी अपनी उंगलियां उसके मुंह में देती, कभी अपनी जुबान उसके मुंह में देती, लेकिन बच्चे के पेट में कुछ जाता नहीं था, भूख की वजह से बच्चा बहुत रोता था। फिर मेरे दिमाग में एक ख्याल आया कि चलो जिस्म में दूध नहीं है लेकिन खून तो है जो औलाद को काम आ सकता है, इसलिए मैंने फिर अपनी उंगलियों को अपने दांतों से चबाना शुरू किया। ये माँ होती है, अपने दांतों से इनको चबाना शुरू किया और एक एक उंगली को चबाती उसमें से खून निकलता, ये वो बच्चे को मैं पिलाती, वो उंगली उसके मुंह में डाल देती, वो बच्चा खून पीता। अब पेट में कुछ जाता तो बच्चे को इत्मीनान होता और बच्चा सो जाता, फिर उठता, फिर भूख की वजह से रोता, मैं दूसरी उंगली चबाती अपने दांतों के जरिए, उसमें से खून निकलता, मैं वो बच्चे को पिलाती, फिर सो जाता। ऐसा करते करते मैंने सारी उंगलियां चबाई और उसमें से बच्चे को खून पिलाया, उसमें से ऐसा करने में मेरा इतना खून बह गया कि मैं भी बेहोश हो गई और इधर खून पीते पीते बच्चा भी बेहोश हो गया। देखो, एक माँ अपने बच्चों के खातिर अपना खून कुर्बान करने के लिए तैयार हो जाती, अपना सब कुछ लुटाने के लिए तैयार हो जाती, ये होती है माँ। जब बचपन में वो अपना सब कुछ हमारे ऊपर कुर्बान कर सकती है तो उनके बुढ़ापे में हमें तो कुछ कुर्बान नहीं करना है, उन्हीं की दुआओं की बदौलत अल्लाह ने जो कुछ दिया है वो माल दौलत उन पर खर्च करना होता है, पेशाब पाखाने का कोई मसला उनका पेश आ जाए उसकी सफाई करनी होती है, उनकी खिदमत करनी होती है, तो इन मौकों को हम गनीमत समझें और अपने माँ बाप की खिदमत करें, उनके साथ नरमी से पेश आएं। यहाँ तफसीर मजहरी में चंद रिवायतें माँ बाप की फजीलत के बारे में बयान की हैं, मैं एक एक करके आपके सामने पेश करता हूँ। पहली रिवायत है हज़रत अबू दर्दा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बाप जन्नत के अंदर दाखिल होने का दरमियानी दरवाज़ा है, बाप जन्नत में दाखिल होने का मेन गेट है, मेन दरवाज़ा है, अगर तुम चाहो तो उसकी निगरानी करो और अगर चाहो तो उसको खोलो, यानी बाप की खिदमत करके तुम जन्नत में दाखिल हो सकते हो। इसको इमाम तिर्मिज़ी ने, इमाम अहमद ने, इब्ने माजा ने, तमाम ने नकल किया है। एक और रिवायत है हज़रत अब्दुल्ला बिन अम्र रदी अल्लाह ताला अन्हु की नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह की रजामंदी बाप की रजामंदी में है, बाप राज़ी तो अल्लाह भी राज़ी, और अल्लाह की नाराज़गी बाप की नाराज़गी में है। इसको भी इमाम तिर्मिज़ी ने, हाकिम वगैरह ने नकल किया है। हज़रत अब्दुल्ला इब्न उमर और हज़रत अबू सईद खुदरी रदी अल्लाह ताला अन्हुमा की एक रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जन्नत में दाखिल नहीं होगा एहसान जताने वाला, किसी पर कोई एहसान किया फिर किसी भी तरह उसको जतावे, या तो जुबान से कह सुनावे, जैसे कुछ लोगों की ऐसी आदत होती है, एक तो वो जन्नत में दाखिल नहीं होगा, और माँ बाप की नाफरमानी करने वाला ये भी जन्नत में दाखिल नहीं होगा, और शराब का आदि जो हमेशा शराब पीता रहता हो वो आदमी भी जन्नत में दाखिल नहीं होगा। हमारे नज़दीक जन्नत में दाखिल नहीं होगा का मतलब ये है कि वो पहले अपने गुनाहों की सज़ा भुगतेंगे उसके बाद जन्नत में दाखिल होंगे।
एक और रिवायत हजरत अबू हुरैरा रदी अल्लाह तआला अन्हु की है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो आदमी हलाक हो, उस शख्स की नाक खाक आलूद हो जिसके सामने मेरा जिक्र किया जाए और वो मुझ पर दुरूद न पढ़े। एक फिर हुजूर ने फरमाया कि वो आदमी हलाक हो, उस आदमी की नाक खाक आलूद हो, जलील और रुस्वा हो जिसके माँ बाप में से दोनों या कोई एक बुढ़ापे की हालत में उसके सामने मौजूद हो और वो उनकी खिदमत करके जन्नत न कमाए। और उसके बाद उसे ने फरमाया कि वो आदमी हलाक हो, उसकी नाक खाक आलूद हो जिसको रमज़ान का महीना मिले फिर भी वो अपनी मगफिरत न करवा सके। कि रमज़ान जैसा अजीब महीना मिला, न रोज़े रखे, न तरावी पढ़ी, न तौबा और इस्तिगफार किया कि अल्लाह ताला उसको माफ़ फरमा दे, उसके लिए हुजूर की बददुआ है। और ये रिवायत हमने सुनी है कि हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने बददुआ की थी और हुजूर ने उस पर आमीन कही थी। तो इसमें भी माँ बाप की नाफरमानी के बदले में दोज़ख है। एक रिवायत हजरत अबू उमामा रजी अल्लाह तआला अन्हु की है कि एक शख्स ने अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, माँ बाप की अपने औलाद पर हुकूक क्या है? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि माँ बाप तेरी जन्नत भी है और दोज़ख भी है, चाहे तो खिदमत करके अपने लिए जन्नत का रास्ता आसान कर लें और अगर चाहे तो उनकी नाफरमानी करके, खिदमत न करके अपने आप को दोज़ख का मुस्तहिक बना लें। हज़रत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा की रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स अपने माँ बाप के मामले में सुबह को अल्लाह का फरमा बरदार होता है उसके लिए जन्नत के दो दरवाजे खुल जाते हैं। यानी सुबह में माँ बाप की फरमा बरदारी के साथ घर से निकला, उनका कामकाज करके निकला, उनकी बात मान के निकला, उनका कोई तकाजा था उसको पूरा करके निकला, तो उसके लिए जन्नत के दो दरवाजे खुल जाते हैं। और अगर दोनों में से कोई एक है, सिर्फ माँ है या सिर्फ बाप है, उनमें से किसी एक की बात सुन के निकला तो उसके लिए जन्नत का एक दरवाज़ा खोल दिया जाता है। और अगर कोई आदमी सुबह में माँ बाप की नाफरमानी के साथ निकला, माँ ने भी कोई काम कहा उस पर भी ध्यान नहीं दिया, बाप ने कोई काम भी कहा उस पर भी ध्यान नहीं दिया, तो ऐसे आदमी के लिए दोज़ख के दो दरवाजे खोल दिए जाते हैं। और अगर किसी एक की नाफरमानी के साथ निकला है तो दोज़ख का एक दरवाज़ा खोल दिया जाता है। एक आदमी ने सुनकर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ किया कि अल्लाह के रसूल, माँ बाप के ये हुकूक हैं औलाद पर, चाहे माँ बाप उनकी हक तलफी करे, औलाद के हुकूक मारे हो तो भी फरमा बरदारी करनी है। हुजूर ने फरमाया कि चाहे माँ बाप ने औलाद के हुकूक मारे हो तो अभी औलाद के लिए ज़रूरी है कि अपने माँ बाप की खिदमत करें, उनके तकाजों को पूरा करें। फिर आगे फरमाया कि चाहे माँ बाप ने औलाद पर जुल्म क्यों ना किया हो फिर भी औलाद के लिए ज़रूरी है कि अपने माँ बाप की खिदमत करें। कोई आदमी ये बहाना नहीं बना सकता कि बाप ने मुझे मिल्कियत में तो हिस्सा नहीं दिया इसलिए मैं काहे को खिदमत करूँ, अब उसकी खिदमत मेरे लिए ज़रूरी नहीं है। माँ ने मेरा फूला काम नहीं कर दिया, फूला जगह मेरा रिश्ता नहीं करवाया, अब माँ का मेरे ऊपर कोई हक नहीं है। नहीं, हुजूर कहते हैं कि चाहे तुम्हारा हक क्यों ना मारा हो और तुम्हारे ऊपर जुल्म क्यों ना किया हो। बहुत सारे नौजवानों को शिकायत होती है कि मेरा बाप गालियाँ देता है, बद अखलाकी से पेश आता है, अब उनकी क्या खिदमत करने की। तो देखो हुजूर क्या कहते हैं कि वो कैसे भी हो बहरहाल तुम्हारे लिए ज़रूरी है कि उनकी खिदमत करो। एक रिवायत है कि हज़रत अबू बकरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तमाम गुनाहों में से अल्लाह जिस गुनाह को चाहेगा माफ़ कर देगा, अल्लाह जिस गुनाह को चाहेगा माफ़ कर देगा सिवाय माँ बाप की नाफरमानी के। क्योंकि जो कोई भी माँ बाप की नाफरमानी करेगा ज़िंदगी में उसको भुगतना पड़ेगा, आखिरत का अज़ाब तो अपनी जगह, लेकिन ये एक ऐसा गुनाह है कि उसकी सज़ा बहुत नकद मिल जाती है, उसको इंसान को अपनी ज़िंदगी ही में भुगतना पड़ता है। और भी बहुत सारी रिवायतें हैं जिससे माँ बाप की खिदमत, उनका अदब कितना ज़रूरी है वो साबित होता है, उसकी फजीलतें साबित होती हैं। इसके साथ साथ शरीयत ने औलाद के हुकूक भी बताए हैं जो माँ बाप के ऊपर हैं। वो नौजवानों ने मुझे ये भी कहा था कि तुमसे माँ बाप के हुकूक बताया करते हैं मौल सर, कभी औलाद के भी हुकूक बताओ कि माँ बाप उनको पूरा करें। शरीयत ने ये हुकूक भी बताए, जैसे मिसाल के तौर पर जैसे ही बच्चा पैदा हुआ सबसे पहला हक तो ये है कि उसका अच्छा नाम रखा जाए, अच्छा शरीयत वाला इस्लामिक नाम रखा जाए। अब क्या होता है, जैसे जलसे में मुफ्ती साहब ने कहा था, वहाँ मुफ्ती अब्दुल रहीम साहब ने,
कि किसी को पूछने नहीं जाते, गूगल पर देखते हैं नाम और फिर बनता सुनता नाम रख देते हैं ऐसा नाम, तो फिर बच्चों को बड़े होकर शर्म महसूस लोगों के दरमियान ऐसा नाम रख देते हैं, या किसी एक्टर का नाम रख देते हैं, लड़की हो तो किसी हीरोइन का नाम रख देते हैं। याद रखिए, नाम का एक असर होता है, नाम का इंसान की जात के अंदर एक असर होता है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने बेटे का नाम इब्राहिम रखा था और क्या कहा था कि मैं तो अपने दादा इब्राहिम के नाम पर अपनी औलाद का नाम रखता हूँ। इससे एक निस्बत जुड़ी रहती है, निस्बत हमें मालूम नहीं है। तो सबसे बड़ा हम औलाद का पहला ये है कि बाप उसके लिए अच्छा नाम तजवीज करें, फिर उसकी अच्छी तरबियत करें, फिर उसको दीन की तालीम दिलाएं। आप अपने औलाद को मालो दौलत नहीं देंगे तो उतना नुकसान नहीं होगा, लेकिन आपने दीनी तरबियत नहीं दी, दीनी तालीम नहीं दी, तो आप बहुत ज़्यादा नुकसान भुगतने वाले बनेंगे, आपकी औलाद भी नुकसान उठाएगी। अपने औलाद को अल्लाह वाले बनाकर जाएं ताकि जिस वक्त रूह कब्ज हो रही हो उस वक्त आप इत्मीनान से जा सकें, क्या कोई हरज नहीं है। हम चले भी जाएंगे लेकिन हमारे औलाद के बारे में हम मुतमईन होकर जाएंगे। पहले ज़माने में जो माएँ होती थी अपने औलाद की तरबियत किस तरीके से किया करती, अपने औलाद का ध्यान अल्लाह की तरफ रखती थी। हमारे जैसा नहीं कि बच्चा रोए तो कहे सो जा बिल्ली आई, कुत्ता आएगा, ये आएगा, वो आएगा, वो अल्लाह से डराने वाली होती थी, अल्लाह के साथ ताल्लुक कायम करवाने वाली होती थी। इमाम गजाली रहमतुल्लाह अलैह के बारे में मैंने पढ़ा कि दो भाई थे वो, एक का नाम मोहम्मद जिनको हम इमाम गजाली कहते हैं और उनके बड़े भाई का नाम था अहमद। ये बड़े थे, ये भी बहुत अल्लाह वाले थे। जब ये दोनों छोटे थे तो माँ ने उनकी बहुत अच्छी तरीके से तरबियत की, बहुत अच्छी तरीके से तरबियत, जैसे कोई अल्लाह वाला तरबियत करता है बड़ा बुजुर्ग, वैसे माँ ने दोनों की तरबियत। बड़े हुए ये जो मोहम्मद है जिनको हम इमाम गजाली कहते हैं वो अपनी मोहल्ले की मस्जिद के इमाम बने, खतीब बने मस्जिद के। लेकिन उनके भाई जो थे अहमद जो बड़े थे वो इनके पीछे नमाज नहीं पढ़ते थे, तो लोग इमाम गजाली को ताना देते थे कि तुम लोगों के दरमियान बहुत बड़े समझे जाते हो लेकिन तुम्हारा खुद का भाई तुम्हारे पीछे नमाज नहीं पढ़ता। वो अकेले नमाज पढ़ लेते थे, ये इमामत करवाते थे तो उनके भाई उनके पीछे नमाज नहीं पढ़ते थे। इन्होंने घर आकर अपनी वालिदा से शिकायत कि भाई मेरे पीछे नमाज नहीं पढ़ता, जमात के साथ अकेला नमाज पढ़ लेता है, उसकी वजह से लोग मुझे ताना देते हैं। उनकी वालिदा ने उनको बुलाया, दोनों को बुलाया और अपने बड़े बेटे को समझाया। वो बड़े जो बेटे थे अहमद वो साहिब कष्ट आदमी थे, उनको कष्ट होता था, दिलों की दुनिया अल्लाह ताला उनके सामने खोलते थे। माँ ने उनको समझाया कि बेटा इनके पीछे नमाज पढ़ा करो। इन्होंने कहा ठीक है। अब ये नमाज पढ़ने के वास्ते गए, अब इमाम गजाली नमाज पढ़ा रहे थे, दो रकात तक तो वो पीछे रहे, तीसरी रकात में खड़े हुए तो वो नमाज तोड़कर चले गए, बड़े भाई अहमद जो थे नमाज छोड़ के चले गए और फिर अकेले नमाज पढ़ी। अब तो इमाम गजाली की और ज़्यादा फजीहत हो गई लोगों में, लोग पूछने लगे कि भाई तुम्हारी नमाज है कि क्या पढ़ाते हो, तुम्हारा भाई चालू में से चला गया। इमाम गजाली घर आए और अम्मी से कहने लगे कि आज तो और ज़्यादा बदनामी हो गई, पहले तो नहीं पढ़ता था अब तो चालू में से भागा है। माँ ने फिर बुलाया, पूछा कि बेटा क्या बात है, क्यों ऐसा किया? तो ये अहमद जो थे बड़े वो कह रहे हैं कि अम्मी जी तुमने हुक्म दिया था इनके पीछे नमाज पढ़ने, दो रकात तक तो इनका ध्यान बराबर अल्लाह की तरफ था, मैं बराबर उनके दिल पर नजर जमाए हुए था नमाज में, दो रकात तक नमाज में ध्यान था, लेकिन तीसरी रकात से उनका ध्यान अल्लाह की तरफ नहीं था, दूसरी तरफ माइल हो गया था। अब जब उनका ध्यान अल्लाह की तरफ नहीं था तो वो नमाज क्या जिसमें ध्यान अल्लाह की तरफ ना हो, इसलिए मैंने नहीं पढ़ी, मैं चला आया। माँ ने अपने छोटे बेटे से यानी इमाम गजाली से पूछा, उन्होंने कहा कि सही बात है, दो रकात तक तो अल्लाह पर ध्यान था लेकिन तीसरी रकात में हुआ क्या कि नमाज से पहले मैं पाकी नापाकी के मसले पढ़ रहा था, हैज निफास तहारत, तो तीसरी रकात से मेरा ध्यान उन मसलों की तरफ चला गया, तो तीसरी और चौथी रकात में मेरा ध्यान उसमें लगा रहा, मेरा ध्यान अल्लाह की तरफ नहीं था। अब माँ क्या जवाब देती है वो सुन, माँ ने सर पे हाथ रख दिया और कहने लगी कि मेरे दो बेटे हैं लेकिन एक भी काम का नहीं है, दो में से एक भी काम का नहीं है। दोनों बेटे ताज्जुब करने लगे कि अम्मी जान क्या बात है, हमारा क्या कसूर? माँ ने कहा कि देखो एक इमाम बना हुआ है
वो अल्लाह के सामने खड़ा होकर पाकी नापाकी के मसले, इसका ध्यान भी अल्लाह की तरफ नहीं, और पीछे जो खड़ा है वो अपने भाई के दिल को देख रहा है, उसका ध्यान भी अल्लाह की तरफ नहीं है। तुम दोनों में से एक भी मेरे काम का नहीं। पहले जमाने में माएँ ऐसी होती थी, अब वो जो रियलिटी थी, ओरिजिनल चीज़ें जो थी, वो अब के औलाद को नसीब नहीं होती इल्ला माशाल्लाह। अब बच्चा पेट में होता है और बाप बहुत अच्छी तरीके से टीवी देखती होती है, उसी माहौल में बच्चा दुनिया में आ जाता है, फिर वो आया थोड़ा समझदार हुआ, वहाँ से मोबाइल उसके हाथ में आ जाता है, फिर हम तकाजा करें कि हमारी औलाद भी इमाम गजाली जैसी बने और उनके बड़े भाई अहमद गजाली जैसे बने, वो तो कैसे होंगे। तो आज के सबक का खुलासा ये कि माँ बाप अगर दुनिया में है तो याद रखें इससे बड़ी नेमत कोई नहीं, ये हमारी जन्नत में दाखिले की गारंटी है, ये हमारी जन्नत में दाखिल होने के दरवाजे हैं। अल्लाह ने मौका दिया है, अपने माँ बाप की खिदमत करें, दोनों हो तो दोनों की खिदमत करें और एक हो तो उसको भी गनीमत समझकर उनकी खिदमत करें, उनके सामने हमेशा नरमी से बातचीत करें। और मैं कहता रहता हूँ नौजवानों को ख़ास तौर पर कि माँ बाप के पास बैठें, दिन में 15-20 मिनट उनके पास बैठें। बहुत सारे माँ बाप अपने आप को तनहा महसूस करते हैं, बीवी बच्चे होते हैं वो तो कारोबार में चले जाते हैं नौकरी धंधे पर, घर में बहू होती है, बहू से तो डायरेक्ट सुसर बातचीत करता नहीं है, इनको अकेलापन महसूस होता है, इसलिए माँ बाप के पास बैठें, उनके साथ बातचीत करें और उनकी दुआएं। एक हदीस ये भी है कि एक सहाबी रज़ी अल्लाह तआला ने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए और अर्ज़ किया कि हुज़ूर मुझसे बहुत बड़ा गुनाह हो गया। हुज़ूर ने फरमाया कि अल्लाह से तौबा कर लो। सहाबी कहने लगे कि बहुत बड़ा गुनाह हुआ है। हुज़ूर ने फरमाया कि तुम्हारी माँ जिंदा है? कहाँ हाँ। कहाँ के जाओ तुम्हारी माँ के पास दुआ करवा लो, कितना ही बड़ा गुनाह क्यों ना हो अल्लाह माफ़ कर देगा, माँ दुआ करेगी, कितना ही बड़ा गुनाह क्यों ना हो, हुजूर ने फरमाया माँ दुआ करेगी अल्लाह माफ़ कर देगी। तो हमें भी माँ बाप की दुआएं लेकर घर से निकले रोज़ाना, इंशाल्लाह तमाम मुसीबतों से परेशानियों से नजात मिलेगी। सर पर हाथ रखकर उनके पास दुआ करा कि अभी मैं जा रहा हूँ जरा दुआ दे, आकर पहले उनके पास पहुँच जाए, कुछ खाने पीने की चीज़ें लाए हो तो पहले उनसे शुरुआत करें। अल्लाह रब्बुल इज्जत इन बातों पर अमल की तौफीक दे।